अस्सलाम वालेकुम। ये हमारा M-Mark MV410 मॉडल है। इसके अंदर इशू आ रहा है, जिस तरह आपने वीडियो के स्टार्टिंग पे देखा है कि प्रिंटर नॉइज़ कर रहा है और प्रिंटिंग अगर आप यहाँ पे देखेंगे रिज़ल्ट जो है वो क्लियर नहीं आ रहा, ख़राब आ रहा है। उसकी रीज़न ये है कि जो इसके अंदर रिबन है ये ज़्यादा टाइट चल रहा है। टाइट चलने की वजह से ये जो है वो प्रॉपर वर्किंग नहीं कर पा रहा, शोर भी कर रहा है और प्रिंटिंग का रिज़ल्ट भी ठीक नहीं आ रहा। और ये इसका गेयर जो है ये ख़राब हो चुका है इसका, जिसकी वजह से ये इशू इसमें हमें फेस करना पड़ रहा है। तो अब हम आपको बताते हैं कि इसका गेयर किस तरह रिप्लेस करना है और क्या क्या टूल्स आपको रिक्वायर्ड होंगे। उसके लिए आपको टूल किट रिक्वायर्ड होगी, जिसके थ्रू आप यानी कि इसको ओपन करेंगे। और कुछ इसके स्क्रूज़ हैं जो ज़रा ज़्यादा डीप जाके वो खुलेंगे, तो उसके लिए हमें एक ये प्लस वाला स्क्रू ड्राइवर चाहिए होगा, लंबे वाला। तो अब हम सबसे पहले तो इसकी पावर ऑफ वायर्स को उतार देंगे और इसका कवर जो हम इसको उल्टा करेंगे तो आप देखें यहाँ पे एक स्क्रू, एक यहाँ पे स्क्रू है, एक यहाँ पे स्क्रू है और एक यहाँ पे स्क्रू है। अब हम इन 4 स्क्रूज़ को ओपन करेंगे। उसके बाद हम प्रिंटर का कवर ओपन करेंगे। यहाँ से हम इसको रिमूव कर देंगे, लेबल को, और इन पॉइंट से आप पकड़ के इसको ऊपर करेंगे बॉडी को, तो ये कवर उतर जाएगा इसका। अब उसके बाद हमारे पास इधर 4 स्क्रूज़ को हमने ओपन करना है। 1, और आप यहाँ पे देख सकते हैं 1, 2, इसी तरह राइट साइड पे 3 और 4। हम ये स्क्रूज़ को ओपन करेंगे। बस आपने ये बात ज़हन में रखनी है कि जो स्क्रू जहाँ से आप ओपन कर रहे हैं आपने उसी पॉइंट पे उसको वापस लगाना है। और प्लास्टिक बॉडी है इसलिए ज़्यादा एक्स्ट्रा स्क्रू टाइट नहीं करने, नहीं तो ये फ्री हो जाएगी, स्क्रूज फ्री हो जाएंगे, जिसकी वजह से फिर ये प्रॉपर अपनी ग्रिप नहीं कर पाएंगे। यहाँ से हम इसको ऐसे पकड़ के थोड़ा सा पीछे की तरफ स्लाइड करेंगे और इसको ऊपर उठा लेंगे। तो ये हमारा गेयर है जो इशू कर रहा है। अब ये गेयर को रिमूव करने के लिए हमें इसके पीछे 3 छोटे छोटे स्क्रूज़ हैं, अगर आप देख सकते हैं 1, 2, 3। इन 3 स्क्रूज़ को हम ओपन करेंगे तो यहाँ पे ये कवर जो होगा वो ओपन हो जाएगा। जब ये कवर ओपन होगा तो फिर हम यहाँ से इजीली गेयर को रिमूव कर सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हमें ये करना होगा कि हमें ये लॉक को उतारना है, और लॉक को उतारने के लिए आपको प्रॉपर टूल्स होने चाहिए।
ये लॉक हमने रिमूव कर लिए, ये गियर को हमने इस तरह रिलीज़ कर दिए, निकाल दिए बाहर। हमें यहाँ पे प्लस का ब्रेक वाला चाहिए होगा। ये तीनों स्क्रूज हमने ओपन करके यहाँ से इस कवर को उतारेंगे और इस गियर को आराम से बाहर निकाल लेंगे। ये गियर हमारा ख़राब वाला बाहर आ गया। इसी तरह हमने नया गियर इसमें इंस्टॉल करना है। सेम प्रोसेस है कि आपने पहले इसका लॉक उतारना है। लॉक उतारते हुए बस ये ध्यान रखिएगा कि बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा फोर्स नहीं लगानी है आपने, उससे जो टूल है वो आपको डैमेज भी कर सकता है। और उसके अलावा ये यहाँ पे आपने लगाना है इसको अंदर, और उसके अलावा ये है कि आपके हाथ में भी लगने के चांसेस होते हैं। ये इसको हमने यहाँ पे आराम से फिट कर दिया और ये इसका लॉक हम वापस लगा देंगे। पहले बल्कि हमें ये स्क्रू को वापस टाइट करना है, कवर को। ये हम इसको गियर इंस्टॉल कर देंगे। हम इसका लॉक लगाएंगे। ये इसका लॉक लग चुका है। अब हम इसको वापस बंद करेंगे। ये आपने ख्याल रखना है कि यहाँ पे जो स्क्रूज लगेंगे ये थोड़े से लंबे होंगे, बाकी स्क्रूज की लेंथ थोड़ी कम है। यहाँ से आपको आइडिया हो जाएगा कि इस एरिया के स्क्रूज कौन से हैं।
और हमने बंद कर दिया। अब हम नीचे जो इसके स्क्रूज हैं उनको टाइट करने से पहले हम एक बार इसको टेस्ट कर लेंगे कि हमारा गियर प्रॉपर वर्किंग कर रहा है कि नहीं। इसकी हम पावर लगाएंगे। अब हम इसको कमांड सेट करेंगे। अब आप देख सकते हैं कि इसकी जो आवाज़ है वो ठीक हो गई है। इसमें रिबन जो है वो अब अपनी प्रॉपर वर्किंग में आ रहा है, जिस तरह चलना चाहिए लूज उस तरह चल रहा है। इसकी वजह से अब हमारी प्रिंटिंग अगर आप कंपेरिजन निकालेंगे तो मैं भी बताता हूँ। अब जिस तरह आप देखेंगे कि ये पहले हमारा रिज़ल्ट आ रहा था गियर चेंज करने से पहले, और प्रिंटर आवाज़ भी कर रहा था, टाइट भी चल रहा था। अब ये देखें, ये हमारा रिज़ल्ट आया है प्रिंटर का गियर चेंज करके, और आवाज़ भी आपने नोट की है कि बिल्कुल इसकी नॉर्मल हो गई है पहले की तरह, और ये स्मूथ चल रहा है।